with the 17th sutra in 3.4. So we saw the sutrartha urdhvaretasu cha shabdehi. Siddhanti is telling the Purvapakshi as to why Brahmavidya is not karmanga, is not subsidiary to karma. Why? Because urdhvaretasu cha shabdehi. Because the Brahmavidya is taught to urdhvaretasa. Urdhvaretasaha meaning sannyasis. And sannyasis are those who have done samyak nyasa of karma. Therefore, since karma itself is not there for sannyasis, how is it possible to have samuchaya, let alone Brahmavidya being subsidiary anga to karma? That was the sutrartha. And it is seen in the shabda, meaning in Shruti. This is what we saw as sutrartha in the last part. In the vritti, Bhagavan Sadashiv Brahmendra says, urdhvaretasu yatishu hi brahmavidya avagata. This brahmavidya is taught and is understood also. Really, avagata means understood. Brahmavidya is understood, or it takes place, rather brahmavidya takes place, is utpanna in yatis alone. So he has been used, so evakar artha only in them. Now this is a general case utsarga, there can be exceptions, but then he indicates that as yasmat karanat also, yasmat karanat yatishu hi brahma vidya avagata. Therefore, those who do not have karmas, those kind of yatis cannot have samuchya of karma and brahma vidya. Nahi tasyaha karmangatva sambhavati tesham karma bhava. So karma abhava is hetu, karma abhava for sannyasis. There being abhava of karma, since they have given up karmas, there cannot be varnashrama vihita karma for sannyasis, and therefore brahmavidya cannot be anga to karma. This is the reason. Nacha yatyashramaha kvapi na shruta iti sampratam. So Purvapakshi Mimamsaka says there is nothing called as sannyasashrama. What sannyasashrama, yatiashrama are you talking about? So there is nothing called as sannyasashrama. Why? Because yavat jiyam shruti says that karma, nyasa cannot be done. As long as you are alive, you have to do the vihita karma, nitya naimityaka karma. You cannot give them up. So where is this karma sannyasa at all? Where is this fourth ashrama, turiyashrama, yatiashrama? So kapi na shruta, it is not seen anywhere, it is not heard anywhere in the shruti. There is no vidhi for sannyasa at all. If the Purvapakshi objects that, Siddhanti says, nacha sampratam, yatyashrama kvapi na shrutaha iti na sampratam. It is not right, and you should not object, says the Siddhanti to the Purvapakshi, that there is nothing called as sannyasashrama, it is not there in the shruti. This kind of objection is not right, it is not valid. Why? Shabdehi. Sutrakara has said shabdehi. Since there is such shabda, you cannot say that there is no yatyashrama. There is a shruti which talks about yatyashrama. Where do you see it? So in Chandogya, second chapter, you see in the 23rd kanda, trayo dharmaskandaha iti prastutya. In the first mantra, in the second mantra, brahma samstu amrutattvame iti ityasmin shabdehi yatyashramasya shrutatvat pramaniko ayam yatyashrama. This yatyashrama is pramanika, is having a basis in Shruti, which is the Shabda Pramana. In that you see Yatyashrama, it is seen there, it is heard. So it's a Pramana. Shabda Pramana tells that there is Yatyashrama, Sannyasashrama. Where is it saying it? In which, in what kind of words? Brahma Samstha Amrutatvam iti. Having stated, iti prastutya, having presented, trayo
धर्मस्कंदाः, देर आर थ्री धर्मस्कंदास मीनिंग दी फर्स्ट थ्री आश्रमास हैविंग प्रेजेंटेड दी ब्रह्मचर्य गृहस्थ एंड वानप्रस्थ आश्रम. आफ्टर दैट दी श्रुति प्रेजेंट्स दी सेकेंड मंत्र इज ब्रह्म संस्था अमृतत्वम इति. देयरफॉर यू कैन नॉट ऑब्जेक्ट दैट देयर इज नथिंग कॉल्ड एज संन्यास आश्रम. ऑफ कोर्स देयर इज एक्चुअली अदर विधीज आल्सो. शब्दे ही यू कैन आल्सो टेक ब्रह्मचर्यादेव प्रव्रजेत. देयर विधि इज देयर. ऑल्दो भगवान सदाशिव ब्रह्मेन्द्र इन दि वृत्ति डज नॉट टॉक अबाउट दैट. इन दि भाष्य यू सी ब्रह्मचर्यादेव प्रव्रजेत इज ऑल्सो श्रुति. Therefore, or in Brihat you see, this is Jabal Upanishad. In Brihat you have mantra which is Etameva Pravrajino Lokam Ichchanta Pravrajanti. So they give up the karma. They are not interested in the Pitriloka, Devaloka, Brahmaloka, Ityadi Gati. They are not interested in Putravitta, Loka Ityadi Eshanatraya. And they give up the desire for these three and then move on to a single desire which is Atmaloka and thereby Pravrajanti. So their Tinganta Padas are heard, including a Vijaling Pravrajet in Jabal Upanishad. Therefore, they can also be taken as Shabdehi as per the Bhashya. And this ब्रह्मतत्व अमृतत्वमेति ब्रह्म संस्था अमृतत्वमेति शोज दैट इट्स अ फोर्थ आश्रम सेपरेटेड फ्रॉम दि त्रयः धर्मस्कंदाः. द थ्री आर धर्मस्कंदाः. जस्ट शो यू दि मंत्र 423. यू सी दिस मंत्र. जस्ट लेट मी ओपन अप दि मंत्र. I think it is not 423. Just give me a moment, I have a wrong print here perhaps. Sorry, 223. I am saying 423, 223. See, this is the effect of not sleeping right. So sorry about the dull part today. So there is a 223, 1 and 2. So there, Trayodharma Skandaha यज्ञः अध्ययनं दानम् इति प्रथमस्तपः एव द्वितीयः ब्रह्मचर्याचार्यकुलवासी तृतीयः अत्यन्तम् आत्मानम् आचार्यकुले अवसादयन् सर्व एते पुण्यलोकाः भवन्ति ब्रह्मसंस्थ अमृतत्वम् इति. सेम मंत्र, नॉट इवन द सेकंड मंत्र. हैविंग स्टेटेड दैट फर्दर टुवर्ड्स द एंड ही सेज ब्रह्मसंस्थ अमृतत्वम् इति. समवेयर इट मे बी टेकन एज द सेकंड ऑल्सो. In the book, I think it is marked as second. In one book that I have, Dharmaskanda Amrutatvamiti. So, thereby, it is the same, first mantra itself, not second mantra, sorry. So, first mantra itself in the 2.23 of Chandogya. So, 2.23.1 says that Trayaha Dharmaskanda and then Brahma Samstha Amrutatvamiti. So the first three, what happens with the first three? It is said that through dana, tapa, ityadi, the characteristics are mentioned. So yajnaha, adhyanam, dhyanam, ityadi, that is the dvitiya. Brahmacharya is kulavasi, guru kulavasi. Then tritiya is they give up the kamya karma ityadi and they keep to some nitya naimittika karmas, but they move to more upasanas in the vanaprastha ashrama. And ete punyalokaha bhavanti, they become punyalokaha. So trayaha dharmaskandaha punyalokaha bhavanti. Punyaloka is some loka gati. It talks about gati, pitriloka, swargaloka, brahmaloka. These are the phalas.
इति प्रस्तुत्य फोर्थ इज सेपरेटेड आउट ऑफ दीज थ्री. सो ब्रह्म संस्थ अमृतत्व इति देर ऑफकोर्स देर इज अ पूर्व पक्ष एज टू दीज आर दी सेम थ्री वंस आई मीन थ्री आश्रमीज हु आर टॉक्ड अबाउट एज अटेनिंग ब्रह्म ऑल्सो थ्रू कर्म. दैट्स ए क्लेम मेड बाय पूर्व पक्ष. इट इज रिफ्यूटेड बाय द सिद्धांति एज ब्रह्म संस्था इज सेपरेटेड अमृतत्व इति ओनली वन हु इज इन ब्रह्म तिष्ठा हैज निष्ठा इन ब्रह्म दैट पर्सन विल अटेन अमृतत्व विच इज नो पुनर्जन्म इत्यादि. दैट बीइंग सो हु कैन हैव ब्रह्म निष्ठा. सो देर इज अ डिस्कशन देर एंड पूर्व पक्षी सेज लेटर विल सी हियर एज वेल इन दि वृत्ति लेटर एज टू इवन दि अदर थ्री आश्रमीज कैन हैव निष्ठा इन ब्रह्म. सो सिद्धांति सेज दैट दे हैव लॉट ऑफ कर्म टू डू एंड इट इज नॉट पॉसिबल टू बैलेंस कर्म एंड ब्रह्मणी निष्ठा. They don't go together. We have seen earlier. They are poles apart. They are 180 degrees apart. There is virodha. So, kartrutva, kartrutva virodha, swarupa virodha, phala virodha, all sorts of virodhas are there. They cannot go together. So, brahmanishta is not possible. Even if brahmajnana is taken for granted, and with examples such as Janaka, Ajatashatru, ityadi, we can say that yes, they had Brahmajnana, but Brahmani Nishtha may not be possible because of karma being done by them, and therefore, by and large, it is not possible to have Nishtha because you have responsibilities in other ashramas. That is why sannyasa is prescribed for Brahmanishtha or for Vidvat sannyasis, for Brahmanishtha, and for those who do not have jnana, for Vividisha sannyasis. So, Vividisha sannyasa is prescribed for them, for jnana. Ityasmin shabdehi yatyashramasya shrutatvat pramanikoyam yatyashrama. Therefore, Purvapakshi cannot claim that there is nothing called as Turiya yatyashrama. It is definitely there. Tadevam brahmavidyayaha na karmangattvam. So, tadevam, that being so, in that manner, brahmavidyaya na karma tat. What is that tat? That tad evam brahma vidyaya, tat karma brahma vidyaya ha, tad evam can be seen as, tat can be seen as tataha, tasmat karanat, it can be seen as avyaya, and tasmat karanat evam in this manner, or that being so, brahma vidyaya na karmangatvam, brahma vidya is not anga to karma apitu swatantra purushartha hetutvam iti siddham. अपितु किं ब्रह्मविद्याया स्वतंत्र पुरुषार्थ हेतुत्वम् अस्ति एव इति सिद्धम्. ब्रह्मविद्या हैज नो कर्मांगत्व बट इट हैज स्वतंत्र पुरुषार्थ हेतुत्वम् मीनिंग इट हैज हेतुत्वम् मीनिंग इट इज हेतु फॉर पुरुषार्थ एंड इट इज स्वतंत्र. दैट पुरुषार्थ इज रियली मोक्ष पुरुषार्थ एंड इफ वन एनालाइजेस देन देयर इज नथिंग कॉल्ड एज फोर पुरुषार्थस. One lands on Purushartha Nishchaya, that is only one Purushartha, which is Moksha. Purvam Trayo Dharmaskandaha Ityadi Shrutihi Yatyashrama Sadhvave Pramanam Ityabhani. The Adhikarana is over. In the next Adhikarana, as an introduction to Paramarsha Adhikaranam, Purvapakshi says that earlier you have stated that Shruti is Pramana for यति आश्रम बाय कूटिंग त्रयः धर्मस्कंध इत्यादि मंत्र छांदोग्य मंत्र तद असंभव तद असंभवी इति आक्षेप संगत्य इदमः. दैट इज इम्पॉसिबल सेज द पूर्व पक्षी. इट इज नॉट पॉसिबल दैट श्रुति इज गिविंग अ विधि इन संन्यास तद असंभवी. It is not right. It is impossible. This is the Akshepa made by Purvapakshi. Therefore, there is Akshepa Sangati. And Purvapaksha Sutra, there is Paramarsham Jaiminir Achodana Chapavadati.
परामर्शन जैमिनीर अचोदना चापवदिति ही। सो जैमिनी आचार्य इज बीइंग कोटेड बाय द पूर्व मीमांसका। ही सेज दैट परामर्शम जैमिनी अचोदना च पपवदति ही। सो ही सेज परामर्श, इट्स अ मियर रेफरेंस, इट्स दैट मंत्र विच यू कोटेड सेज ही पूर्व पक्षी टू सिद्धांती त्रयो धर्म स्कंदा, देर इज नो विधि देर अचोदना जैमिनी मन्यते आचार्य। ही सेज दैट देर इज नो चोदना, देर इज नो विधि, चोदना इज विधि, अचोदना इज देर इज नो विधि इन त्रयोधर्म स्कंदा, देर इज नो विधि। एंड अपोवदति, ही सेज दैट ही डज गिव्स एन अपवाद, मीन ही सेज दैट ही काउंटर्स दिस क्लेम ऑफ द विधि देर इन पूर्व मीमांसा सूत्रास। सो इट्स अ मियर रेफरेंस, इट्स एन अनुवाद, परामर्शम इट्स अ मियर अनुवाद सेज दी पूर्व पक्षी एज स्टेटेड बाय जैमिनी आचार्य। सो परामर्शम च मीनिंग अनुवाद मात्रं च कैन गो देर एज अ फर्स्ट इन दी अनु इन दी वृत्ति, यू कैन से परामर्शम च मीनिंग अनुवाद मात्रं अचोदना चोदना विधि नास्ति यस्मिन् श्रुत्या सा श्रुति ही अचोदना। सो अचोदना इज बहुरी, चोदना विधि ही नास्ति यस्मिन् श्रुतौ श्रुत्याम और श्रुतौ सा श्रुति ही अचोदना। एंड देयर फॉर वॉट अपवदति, ही अपवदति अस्मात् कारणात् अपवदति, एंड देयर बाय जैमिनी मन्यते अपवदति। जैमिनी आचार्य ऑल्सो यू कैन से, बट श्रुति ही अपवदति, देर इज अचोदना देर इज नो विधि एंड हेतु इज ऑल्सो यस्मात् अपवदति। श्रुति काउंटर्स दैट इट्स हर सेल्फ दैट देर इज नो विधि, हाउ बाय यावज्जीवम जीवम अग्निहोत्रम जुहियात जुहोति जुहोति जुहियात। सो दैट शोज दैट देर इज नो संन्यास विधि, संन्यास विधि इज नॉट देयर बिकॉज देयर इज अ विधि ऑफ यावज्जीव श्रुति एज पर यावज्जीव श्रुति। सो देयर फॉर श्रुति अपवदति एंड जैमिनी आचार्य मन्यते, ही कंसिडर्स इट सो। दिस इज द पूर्वपक्ष सूत्र। वृत्ति गोज एज अत्र पूर्वपक्षे पारिव्राज्याभावा ज्ञान से स्वतंत्र फलत्वा सिद्धि सिद्धांते तत्सद्भावा तत्सिद्धिरिति फलभेदः। इन पूर्वपक्ष, इन दि पूर्वपक्षीज पर्सपेक्टिव, पारिव्राज्य अभाव, पारिव्राज्य संन्यास अभाव बीइंग देयर दैट बिकम्स हेतु फॉर ज्ञान से स्वतंत्र फलत्व असिद्धि। ज्ञान के नॉट गिव स्वतंत्र फल, इट कैन गिव फल एज एन अंग टू दि कर्म, दिस इज द कंक्लूजन। सिद्धांत, इन सिद्धांत वॉट इज दि डिफरेंस, तत्सद्भाव, तत्सत मीनिंग तत्सद्भावात मीनिंग पारिव्राज्य सद्भावात, पारिव्राज्य अभाव इज एंड देर, पारिभ्राव भाव पारिव्राज्य सद्भाव इज देर मीनिंग देर इज डेफिनेटली पारिव्राज्यम मीनिंग संन्यास विधि इज डेफिनेटली देर, देर फॉर तत्सिद्धि हियर तत् इज स्वतंत्र फलत्व, स्वतंत्र फलत्व सिद्धि, देर फॉर ज्ञान से स्वतंत्र फलत्व सिद्धि। ज्ञान हैज इंडिपेंडेंट फल एंड वॉट इज दैट फल, मोक्ष पुरुषार्थ, मोक्ष मुक्ति। अत्र यत्याश्रमे यत्याश्रमः विषयः, वॉट इज दि विषय सब्जेक्ट मैटर ऑफ दिस सूत्र, वेदर और नॉट देर इज यत्याश्रम, दैट इज दि सब्जेक्ट मैटर ऑफ डिस्कशन इंक्वायरी। सो किम अस्ति न वा इति संशय विषये, व्हेन देर इज अ डाउट एज टू वेदर दैट यत्याश्रम इज देर और नॉट, इज इट देर एज इन दि श्रुति प्रिस्क्राइब्ड इन दि श्रुति और इज इट नॉट देर। जैमिनी आचार्य आह नास्ति यत्याश्रम, यति आश्रम इज नॉट देर, वाय विज्ञभावात, देर इज नो सच विधि, वी डू नॉट कंसिडर एनी संन्यास आश्रम बीइंग देर बिकॉज देर इज नो विधि ऑफ संन्यास आश्रम, क्लेम्स दी पूर्व पक्षी पूर्व मीमांसक जैमिनी आचार्य। तत्र
त्रयोधर्मस्कन्धः इत्यादि श्रुतौ तु परामर्शम् अनुवादमात्रम् अवगम्यते न विधिः. सॉरी, सिद्धांति आस जैमिनी आचार्य एज टू व्हाट अबाउट दिस त्रयोधर्मस्कन्धः, इजंट इट टॉकिंग अबाउट थ्री एंड देन द फोर्थ ब्रह्म संस्था अमृतत्वम् इति बाय दैट फोर्थ आश्रम, बिकॉज फर्स्ट थ्री आर कर्मीज एंड the last is akarmi, therefore he has been separated, that ashrama has been separated, and one who is in that ashrama, sannyasi yati, is brahma samstha, and brahma samstha son amrutattvam yati. What about that? Isn't it a vidhi? To that jaimini acharya purva pakshi says ityadi shrutau trayah dharmaskandah, त्रयो धर्मस्कंधा इत्यादि श्रुतौ इन दैट श्रुति एंड आदिपदेन अदर श्रुति इज ऑल्सो टू परामर्शम अनुवाद मात्र अवगम्यते. व्हाट इज सीन देयर इज ओनली अ रीस्टेटमेंट ऑफ वन ऑलरेडी फॉलोइंग, मीनिंग वन गिव्स अप कर्म, वन फॉलोज कर्म एज पर आश्रम वीत कर्म, वन इज फॉलोइंग, वन इज गिविंग अप, द अदर इज गिविंग अप. देयर इज एन अनुवाद. There is a ninda done later, it is countered by Shruti, which does apavada by saying that oh, you should not give up karma by yavat jivam ityadi Shruti. And therefore, na vidhi, it is not a vidhi. Atha iyam Shruti, therefore this Shruti is not, iyam Shruti hi achodana, it is achodana means lingadi shunya. Yasmin Shrutau, yasmin vakye. Also, but here Strilinga, so Shruti is a Vakya. Shruti Vakya is being seen, but at Shruti does not have Linga Ityadi. There is no Vidhi, there is no Pramanyam in that Shruti as to Vidhi. So Linga Adi Shunya, there is no Chodana, Achodana, Chakarat. What is Chakara in the Sutra saying? Chakarat, Brahma Samstha, Stuti Paracha. Whereas the in the same mantra, in the end, Brahma Samstha Amrutattvameti, that is Stuti Para. It is just a Stuti, it is not having Swartha. Brahma Samstha attaining Amrutattva is mere glorification by which the fourth also that you consider is not really fourth, it is one of these three. So you have to read Nirdharana, there says the Purva Pakshi, among the first three ashramas and the only three ashramas, the trayaha trayana madhye yaha brahma samstaha saha amrutattvam iti. This is the stuti. And thereby, whatever vidya brahmajnana you have, with that if you do karma, then you will get amrutattva. That kind of stuti is there. And brahma vidya is praised so that one follows it and does the karma with such jnana. This is the stuti. Therefore, there is no fourth ashrama at all. Among these three ashramis only, one who is Brahma Samstha, that person is praised, his Brahma Vidya is praised, and then he can do the karma with more commitment. Evancha anyaparaya shrutya, anyaparaya shrutya na yatyashrama siddhihi. Since that particular stuti is for one or more among these trayaha, three ashramis, therefore it is not anya parashruti, it is not committed to anyone other than these three ashramis, and thereby yatyashrama siddhi nasti, it is not there. There is no fourth ashrama by brahma samstattvam. किंच वीरहा वा एष देवानां यो अग्निम उद्वासयते इत्याद्या श्रुतिः अग्निद्वासन प्रधानं श्रुत्याश यत्याश्रमं अपवदतिः. व्हाट इज डन बाय भ्रमा
दैट आई कैन गिव अप कर्म, आई हैव नो कर्म, आई हैव नो धर्म, ऑल दैट इज निगेटेड बाय अ निंदा श्रुति, सेज द पूर्व पक्षी. किंच वीरहा वा वै एषः देवानां यः अग्निम उद्वासयते. वन हु डज अग्नि उद्वासना, वन हु डज नॉट कीप द अग्नि, ही गिव्स अप द अग्नि एंड देयर बाय गिव्स अप कर्म, दैट काइंड ऑफ अ यति दैट यू क्लेम इज वॉट, दैट अग्नि इज मेंटेन्ड फॉर देवास. यः अग्निम देवानां उद्वासयते, देवानां अग्निम उद्वासते यः सः एषः, दैट इज दिस वेरी यति ही वही इंडीड हु इज वीरहा. वीरहा मीन्स पुत्रहा इत्यर्थः. देर इज अ रीडिंग पुत्रहा ऑल्सो एल्सवेयर एंड वीरहा मीनिंग कैन ऑल्सो बी सीन एज पुत्रहा. सो ही इज बिकॉज ही इज नॉट गोइंग टू कंटिन्यू द संतति ऑल्सो इन लिटरल सेंस ऑल्सो, और इट्स एन अर्थवादा मीनिंग निंदा इज डन एज टू ही इज इक्वल एंड टू वीर और पुत्र, मीनिंग ही इज डन पुत्र हानि और वीर हानि, ही इज डिस्ट्रॉइड द संतति इत्याद्या श्रुति. ही सच काइंड ऑफ श्रुति इज व्हाट डू दे डू, इत्याद्या श्रुति ही अग्निउद्वासन प्रधानम यत्याश्रमम, दैट यति आश्रम वेर अग्नि उद्वासन गिविंग अप अग्नि विच शुड अदरवाइज बी मेंटेन्ड लाइफ लॉन्ग, कर्मा शुड बी डन लाइफ लॉन्ग, दैट इज द मीनिंग यावज्जीवम. एंड दिस यत्याश्रम देर प्राधान्य इज देर ऑफ न्यास, यू गिव अप द त्याग ऑफ अग्नि एंड बेस्ड ऑन दैट ऑल कर्माज ऑल्सो श्रुति ही अपवदती. तम आश्रम अपवदती, इट काउंटर्स दैट दैट काइंड ऑफ आश्रम क्लेम्ड बाय द सिद्धांति एंड ही इज व्हाट, यस्मात सिंस श्रुति डज अपवाद ऑफ सच काइंड ऑफ यत्याश्रम वेर अग्नि इज गिवन अप विच इज काउंटर्ड बाय व्हाट श्रुति, दिस विच श्रुति वीरहा वा एष देवानां यो अग्निम उद्वासयते इत्यादि. देर आर मेनी सच श्रुति सेज द पूर्व पक्षी, देयर फॉर व्हाट, तस्मात् नास्ति यत्याश्रम इति पूर्व पक्षः. सो पूर्व पक्ष सेज दैट, पूर्व पक्षी सेज दैट देर इज नथिंग कॉल्ड एज यत्याश्रम, बिकॉज वॉट निंदा इज वेर निंदा इज सीन देर सच काइंड ऑफ एन आश्रम के नॉट बी देर. सो द निंदा इट्सेल्फ बिकम्स हेतु, वेर एज वेर प्रेज इज डन मीनिंग वेर देर इज स्तुति, सम स्तुतिज वेर स्तुतिज आर देर, वॉट इज स्तुति आई मीन विच एवर इज प्रेज यत स्तूयते तद विधीयते, देर इज नियम लाइक दैट. एंड वेर देर इज निंदा, वॉट इज निंदित, दैट इज डेफिनेटली नॉट हैविंग अ विधि. वेर एज वेर इज अ प्रेज विथ रिस्पेक्ट टू विच देर इज अ प्रेज, दैट कैन बी क्लेम टू बी अ विधि एज पर अ नियम, बट एज पर द नियम, बट यू कैनॉट क्लेम टू हैव यत्याश्रम एज विहित बाय श्रुति, बिकॉज श्रुति इज डूइंग निंदा ऑफ अग्नित्याग अग्नि उद्वास दी अग्नि उद्वासन. दैट इज द पूर्व पक्ष सूत्र एंड द वृत्ति सिद्धांत टू दैट इज सिद्धांतस्तु अनुष्ठेयं बादरायण साम्य श्रुते हे, अनुष्ठेयं बादरायण साम्य श्रुते हे, साम्य श्रुते है, देयर नो पदच्छेद, इट ऑलवेज हैव ऑलरेडी स्प्लिट वर्ड्स आर देयर इन द सूत्र. पारिवराज्यम अनुष्ठेयम सेज बादरायण आचार्य, व्हाई साम्य श्रुते है हेतु, देयर इज साम्य श्रुति यत्याश्रमस्यापि साम्येन कथनात्, कुत्र श्रुतौ देयरफॉर साम्य श्रुति इज देयर, जस्ट लाइक यू आर सेइंग देयर इज श्रुति फॉर यावज्जीवम अग्निहोत्रम जुहियाद, सिमिलरली देर इज श्रुति फॉर संन्यास आश्रम ऑल्सो. इट इज नॉट दैट देर इज निंदा ऑफ संन्यास आश्रम, इट इज निंदा ऑफ दोज हु हैव टेकन अप अग्नि,
दे आर इन दैट पर्टिकुलर आश्रम द फर्स्ट थ्री आश्रम त्रयः धर्मस्कंदः एंड देन दे गिव अप अग्नि वाइल बीइंग इन दैट आश्रम दे आर निंदित बाय दैट श्रुति दैट यू कोटेड वीरहा वा एष देवानां यो अग्निम उद्वासयते बिकॉज इवन इफ यू हैव संतति संतति इज नॉट गोइंग टू कंटिन्यू द कर्म सो देर इज नो पितृलोक गति इत्यादि एंड देन देर नो देर विल बी नो ब्लेसिंग फॉर संताना टू कंटिन्यू देर वोंट बी सच संतति दैट काइंड ऑफ अ निंदा इज डन सच काइंड ऑफ मीनिंग कैन बी रेड इन बट इट इज ओनली फॉर दोज अमॉन्ग दी थ्री आश्रमर्स हु स्टे विद इन दी थ्री आश्रमर्स एंड गिव अप अग्नि मीनिंग गिव अप कर्म पारिव्राज्यम अनुष्ठेयम् भगवान बादरायणः मन्यते सो पारिव्राज्य संन्यास आश्रम अनुष्ठान शुड बी डन इट इज अ विधि सेज बादरायण व्यासाचार्य कुतः कस्मात् कारणात् साम्य श्रुते देयर इज अ सिमिलर श्रुति एज टू विधि ऑफ संन्यास आश्रम यत्याश्रमः हैज श्रुति साम्य श्रुते त्रयः त्रयो धर्मस्कंधः इत्यादि श्रुतौ इतराश्रमाणां श्रुत्यंतर विहितानां एतद् वाक्यानुवाद्य ग्राह्यस्तेन ग्राहस गार्हस्तेन सॉरी इतराश्रम आश्रमाणां श्रुत्यंतर विहितानां एतद् वाक्य अनुवादी अगारहस्तेन साम्य श्रवणादि इत्यर्थ श्रवणादि इत्यर्थः जस्ट मी वन मोमेंट आई वांट टू क्रॉस चेक दिस वर्ड वेदर देर इज अ त्रुटि देर श्रुत्यंतर विहितानां एतद् वाक्यानुवाद्य गार्हस्त्येन अनुवाद्य इट्स राइट सॉरी आई रेड इट रॉन्ग सो व्हाट दी श्रुति व्हाट दी पूर्व पक्षी इज काउंटर्ड बाय सेइंग दैट देर इज अ साम्य श्रुति इन संन्यास विधि कुतः साम्य श्रुते दैट त्रयो धर्म स्कंदा इन दैट मंत्र त्रयो धर्म स्कंद इत्यादि श्रुतौ इन दैट वेरी श्रुति वेर थ्री आश्रमस आर क्लेम टू बी अनुवाद स्टेटेड देर इट इज एन अनुवाद वाक्य सेट जैमिनी आचार्य बिकॉज ही सेट परामर्शम द मीनिंग वॉज सीन एज वॉट अनुवाद मात्र सो इफ दी थ्री आर अनुवाद मात्र देन दी फोर्थ इज ऑल्सो अनुवाद यू कैन नॉट स्प्रिट दी वाक्य एंड से दी फर्स्ट थ्री देर एज टू त्रयो धर्म स्कंदा दैट इज अनुवाद एंड देन ब्रह्म संस्तो अनमृतत्व इज नॉट अनुवाद यू कैन नॉट स्प्लिट इट इन दैट मैनर देर फोर सिद्धांति सेज दैट त्रयो धर्म स्कंदा इत्यादि श्रुतौ इन दैट श्रुति एंड वॉट फॉलोज लेटर और एल्सवेयर ऑल्सो वेयर संन्यास आश्रम इज देर इतर आश्रमाणाम इन दैट थ्री आर इतर टू संन्यास आश्रम एज पर दि सिद्धांति सो इतर आश्रमाणाम श्रुत्यंतर विहितानाम विच आर ऑर्डेंड इन इधर अदर श्रुतिज ऑल्सो अदर श्रुतिज रादर इन अदर श्रुतिज देर इज अ विधि बिकॉज इफ दी सिद्धांति हैज टू क्लेम साम्य देन ही हैज टू सो साम्य विथ वॉट इज द क्लेम विद बाय द पूर्व पक्षी जैमिनी आचार्य पूर्व पक्षी इज क्लेमिंग दैट इट्स एन अनुवाद सो इफ इट इज एन अनुवाद देन इट इज एन अनुवाद ऑफ समथिंग विच हैज ऑलरेडी बीन अंडरस्टूड थ्रू प्रमाण एंड आश्रम विधि इज नोन आश्रमाज आर नोन ओनली फ्रॉम श्रुति दैट बींग द केस द आश्रमाज हैव टू हैव विधि एल्सवेयर सो दिस इज श्रुत्यंतर विहितानाम सो इन अदर श्रुतिस अन्यासु श्रुतिषु विहितानाम आर श्रुत्यंतर विहितानाम सो दोज विच हैव ऑलरेडी बीन प्रिस्क्राइब वॉट आर दोज त्रयः दि ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ ब्रह्मचर्य गृहस्थ एंड वानप्रस्थ आश्रमाज हैव ऑलरेडी बीन विहित एल्सवेयर
एंड हियर त्रयः धर्मस्कंध इज एन अनुवाद इन दैट केस सेज दी सिद्धांति एज क्लेम्ड बाय दी पूर्वपक्षी जैमिनी देन एतद वाक्य अनुवाद्य गार्हस्थ्येन साम्य श्रवणादि इत्यर्थः देन दी फॉलोइंग स्टेटमेंट ब्रह्म संस्था अमृतत्वमेति इट इज हैविंग सिमिलर अनुवाद मीनिंग इट हैज विधि एल्सवेयर इन अदर श्रुतिज ततश्च आश्रम चतुष्टय अनुवादेन बाय स्टेटिंग फोर रीस्टेटिंग डूइंग अनुवाद ऑफ फोर आश्रमास बाय त्रयो धर्म स्कंदः एंडिंग विथ ब्रह्म संस्थो अमृतत्वमिति ब्रह्म संस्था स्तुति परादपि वाक्यात् इवन इफ इट इज अ वाक्य ऑफ स्तुति विच वाक्य ब्रह्म संस्था अमृतत्वमिति इवन देन तस्माद् वाक्यात् प्रतीयमानाः आश्रमाः सिद्ध्यन्ति लेट इट बी अ प्रेज दैट ब्रह्म संस्था अमृतत्वमिति लेट इट बी अ ग्लोरिफिकेशन मे दैट सन्यासी नॉट अटेन अमृतत्व इन द लिटरल सेंस मे एनी वन हू हैज ब्रह्म संस्थम इन ऑल द फोर आश्रमास अटेन अमृतत्व वी डोंट हैव दैट आर्ग्यूमेंट राइट नाउ वाइल प्रूविंग दैट देर इज अ फोर्थ आश्रम विच इज यत्याश्रम सिंस द फर्स्ट थ्री आर अनुवाद ऑफ विहित आश्रमास एल्सवेयर Fourth is also an anuvada of a vihita ashrama elsewhere. This is the methodology used, tarka used by Siddhanti, and he is saying, therefore, pratyamana ashrama are not trayaha. They are chatvaraha. There are four ashramas which are vihita elsewhere. Here it is an anuvada. So if it is a restatement, then there is a fourth ashrama, ashrama vidhi in other shrutis. नच वीरह इत्यादि व्हाट अबाउट दैट वीरह इत्यादि मंत्र विच इज अ निंदा वाक्य टू दैट आई हैव ऑलरेडी मेंशन्ड सिद्धांति आंसर्स नच वीरह इत्यादि श्रुति विरोधः देयर इज नो विरोध देयर व्हाई तस्याः श्रुतेः दैट श्रुति वीरह इत्यादि द श्रुति विच पूर्वपक्षी हैड कोटेड वीरह वा एष देवानां यो अग्निम् उद्वासयते तस्याः श्रुतेः अज्ञानात् अग्नि उद्वासन उद्युक्त आहिताग्नि विषयत्वाद् इति फलितार्थः व्हाट इज द अंडरस्टैंडिंग दैट यू गेन फ्रॉम दैट निंदा वाक्य दैट दोज हु आर इन द फर्स्ट थ्री आश्रम अज्ञान ड्यू टू अज्ञान अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ अज्ञान नॉट नोइंग धर्म प्रॉपरली अग्नि उद्वासन उद्युक्त आहिताग्नि विषयत्वाद् इट इज committed to show that under the influence of ajnana those who have given up their udyukta ahita agni that is the vishaya those who are supposed to maintain the agni and follow karmas they have given up the agni karya agnihotra नित्य नैमित्तिक कर्म इट इज एप्लीकेबल टू देम नॉट टू वन हूम दी श्रुति सेज दैट यू गिव अप कर्म एंड देन डज निंदा श्रुति के नॉट डू निंदा ऑफ समथिंग वेयर शी हरसेल्फ हैज गिवन अ विधि ओ यू गिव अप दिस यू विल गेट ब्रह्म टू गेट ब्रह्म ज्ञान एंड टू बी इन ब्रह्म ज्ञान चैतन्य स्वरूप यू गिव अप कर्म यू विल नॉट हैव एनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आफ्टर सेइंग दैट इट कैन नॉट डू निंदा दैट ओ यू हैव गिवन अप देन यू आर वीरह दैट इज नॉट द केस बट टू हूम श्रुति हैज सेड ओ यू हैव टू मेंटेन अग्नि यू हैव टू डू कर्म टू दोज इट इज सेइंग दैट इफ यू गिव अप कर्म वाइल बीइंग इन दैट आश्रम देन यू आर लाइक वीरह इति फलितार्थ यद्वा अदरवाइज व्हाट विधिर्वाधारणवत वी लुक एट द वृत्ति इन द नेक्स्ट पार्ट बट द सूत्रार्थ इज अदरवाइज मीनिंग अ सेकंड मीनिंग टू दिस वी जस्ट आंसर्ड बेस्ड ऑन अनुवाद यू टुक इट एज अनुवाद इवन इफ इट इज अनुवाद देयर इज अ फोर्थ आश्रम दैट कैन नॉट बी डिस्काउंटेड सेड दिस सिद्धांती
अदरवाइज इट इज अ विधि, इट इज नॉट अनुवाद, दैट इज द मेन पक्ष. द रिस्पॉन्स वॉज गिवन बेस्ड ऑन पूर्व पक्षी क्लेम दैट द आश्रम स्त्री आश्रम अनुवाद इज देर. देन सिद्धांति सेज ओके इफ थ्री आश्रम अनुवाद इज देर, फोर्थ आश्रम अनुवाद इज ऑल्सो देर. बट वॉट पूर्व पक्षी वॉज इंटेंडिंग से दैट फोर्थ इज यू आर फॉलोइंग संन्यास विच इज नॉट रियली विहित. सो निंदा वाक्य शोज दैट देर इज ओनली अनुवाद ऑफ थ्री, द फोर्थ इज अन अनुवाद ऑफ लोकाचरण बट नॉट द विधि. सिद्धांति सेज दैट यू कैनॉट डू सो. If you say the first three are anuvada of a vidhi given of three ashramas, then fourth is also an anuvada of vidhi given elsewhere by Shruti herself. So we other statements are there. Bhagavan Bhashyakara quotes that in, under this sutra as to brahmacharya deva pravrajaye. All these are vidhi vakyas ityadi. Now this second is a primary meaning as to vidhirva dharanavat, like the dharana. It's a vidhi. So what is that dharana? So there is a mantra which will be quoted. We'll see adastad samidham dharayan anudraved upari hi devebhyo dharayati. So there we'll see as to it is in the vritti we'll see the meaning proper, but here just the sutrartha is that vidhi va, or it's a vidhi, vidhi hi va धारणवत, लाइक दैट धारण वेर देर इज वाक्य भेद. सो इन दी देव कर्म एंड इन दी अपर कर्म, हाउ डू यू डू धारण, हाउ डू यू कैरी दी समित. सो दी समित कैरिंग इज बीइंग मेंशन्ड, हाउ इट हैज टू बी कैरीड, where it has to be placed in that mantra. So the mantra is adastat samidham dharayan anudraved upari hi devebhyo dharayati. So upari hi devebhyo dharayati is one, and adastat dharayan is another. So devebhyo upari, and for non devebhyo, when it is not for devas, then adastat samit should be adastat. So we'll see details in the next part, huh, of that mantra. But there is vakya bheda, and vakya bheda is ishta. The same statement is giving two vidhis, one for deva karma, deva karya, and one for non deva karya. So there is a vakya bheda, but since it is an apurva vidhi, meaning it is apurva, it is aprapta through any other vidivakya, therefore this has to be considered as a vidivakya. So even in Chandogya where this occurs, there is, you don't see a vidhi which has gone by. In sannyasa, there is no sannyasa vidhi, because it is a second chapter. There are a lot of upasanas discussed there, and in the first chapter, second chapter, you have a lot of karmaanga, ashrita upasanas. So when upasanas are being discussed in that context, karma has gone by in karmakanda, then there is upasana which is karmaanga ashrita, udgita ityadi upasanas. So there in the second chapter itself, when you come across that, you have not come across a sannyasa vidhi. So since you come across this for the first time, then brahma samstha amrutattvam eti, as separated from the trayaha dharmaskandaha, it is a vidhi vakya. But then there is a vakya bheda, says the Purva Pakshi. So Siddhanti says, let there be vakya bheda. Vakya bheda is ishta, vakya bheda is dosha elsewhere. But it is ishta, it is not dosha yukta in the case of aprapta something. Something which is aprapta, there it is a vidhi. Vidhi is aprapta, so it is apurva vidhi. And if it is apurva vidhi, then for devas, deva karya, how the samit has to be carried, and for non-deva karya, how it has to be carried, can be stated in the same mantra, same vakya. So vakya bheda is ishta. Just like it is ishta in the dharana vidhi, vakya bheda. Similarly here, even if you see vakya bheda, vidhi, sannyasa vidhi is there. This is the sutra artha. We'll see
विल सी दि वृत्ति इन दि नेक्स्ट पाठ आमने अंतिक संसिद्धमादि मध्यांत वर्जितमानंद घनमापूर्णमात्मज्योतिरुपास्महे नमस्ते धन्यवाद धन्यवाद।